क्या आप इन दो जानवरों की आवाज पहचान सकते हैं? क्योंकि 96% लोग जानवरों की आवाज नहीं पहचान सकते। चलिए इसका टेस्ट करते हैं। इन दो जानवरों को ध्यान से देखो और इस आवाज को ध्यान से सुनो। अब बताओ ये किस जानवर की आवाज थी? ये आवाज थी घोड़े की। जिसे पहले से पता था सिर्फ वही लाइक करेंगे। नंबर 2, इन दो जानवरों को ध्यान से देखो और इस आवाज। अब बताओ ये किस जानवर की आवाज थी? अगर आपने इस जानवर की आवाज को पहचान लिया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर कमेंट में इस जानवर का नाम बताओ।